प्लेटन हिस्टा गंगेटिका को अंधी नदी डॉल्फिन या साइड स्विमिंग डॉल्फिन के नाम से भी जाना जाता है। गंगेटिक डॉल्फिन की गिनती लुप्त होती जा रही प्रजातियों में हो रही है। गंगेटिक डॉल्फिन मीठे पानी का जीव है। गंगा में 125 वर्षों से अधिक समय से प्रदूषण की समस्या जोर पकड़े हुई है। प्रदूषण निश्चित रूप से डॉल्फिन की दुर्दशा के लिए जिम्मेदार है। समुद्र के बढ़ते जल स्तर ने भारत गंगा बेसिन के बड़े क्षेत्रों में पानी भर दिया है। इसके फलस्वरूप डॉल्फिन के निवास वाले गंगा का मीठा पानी खारा और गंदा हो गया है। गंगा की डॉल्फिन जैसी प्रजातियां इस गंदे खारे वातावरण के अनुकूल होने में सक्षम तो रहीं। उन्होंने अपने अस्तित्व को किसी प्रकार टिकाए रखा, किंतु अस्तित्व बनाए रखने के इस संघर्ष में उन्हें अपनी नजर देकर कीमत चुकानी पड़ी और अपनी दृष्टि खो दी। इसलिए गंगा की डॉल्फिन ने गंदे पानी के साथ एडजस्ट होते होते अपनी आंखें खो दी। अब गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन की आंखें बेहद छोटी होती हैं और इनमें जन्म के समय थोड़ी सी दृष्टि तो होती है, लेकिन जो जो डॉल्फिन का बच्चा बड़ा होता है त्यों त्यों वह अपनी दृष्टि खो देता है। इसी कारण से डॉल्फिन ने रास्ते का पता लगाने के लिए और नेविगेट करने के लिए आंखों के स्थान पर अन्य इंद्रियों का प्रयोग करना आरंभ कर दिया है। वैज्ञानिकों के अनुसार गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन लगभग 20 मिलियन वर्षों से नेत्र संबंधी रोगों से पीड़ित है। वे बड़े पैमाने पर एकमात्र इको लोकेशन या सोनार वेव्स के सहारे नेविगेट करती हैं और जीवित हैं। गंगेटिक डॉल्फिन अपने गले के माध्यम से छोड़ी गई अल्ट्रासोनिक वेव्स का प्रयोग करके शिकार करती हैं। गंगा में प्रदूषण डॉल्फिन के अंधेपन के लिए एक बहुत बड़ा कारण है।